ड्राई कफ यानी सूखा खांसी, सर्दी और गले में जलन के लिए एक सिरप बताएंगे जिसका नाम है मैग्नेटस जीएक्स। इसे यूज करने का तरीका 7 ml 3 टाइम्स एडल्ट के लिए, और इसे मैनकाइंड फार्मा बनाती है। इसका मॉलिक्यूल है डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड और क्लोरोफ्लोरामाइन मेलेट। इसे आप डॉक्टर के प्रिस्क्राइब से आप यूज कर सकते हैं। इसका नॉर्मल साइड इफेक्ट है माउथ ड्राई होना और डिजीनेस होना। इसका मार्केट प्राइस 110 रुपया है और ये ड्राई कफ के लिए बेस्ट सिरप है। थैंक यू सो मच। चैनल पर बने रहें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें।